الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وأما الجدار فكان لغلامين في المدينة وكان تحته كنز لهما صدق الله العلي العظيم. محترم حضرات, पलक झपकते झपकते रमजान का एक अशरा हमसे रुख्सत हुआ, एक जुमा हमने आज से एक हफ्ता पहले अदा किया और आज हम दूसरे अशरे और दूसरे जुमे में भी दाखिल हो चुके। अल्लाह तबारक व तआला ने रमजान के तीन हिस्से फरमा दिए हैं, अव्वलुहु रहमतुन وأوسطه مغفرة وآخره خلاصة من النيران. پہلا حصہ رحمت کا ہے, دوسرا حصہ مغفرت کا ہے, اور تیسرا جہنم سے آزادی کا ہے. ہم دوسرے عشرے میں داخل ہوئے اور مغفرت والا عشرہ ہم نے پا لیا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی عمروں میں برکت عطا فرمائے کہ ہمیں آخری عشرہ بھی میسر ہو جائے اور جہنم کی آزادی کا پروانہ مل جائے. میں نے ابھی آپ حضرات کے سامنے وقت کی نزاکت کو پیش نظر رکھتے ہوئے قرآن مقدس کی سورہ کہف کی ایک آیت کا کچھ حصہ تلاوت کیا ہے, جس میں ایک بہت اہم واقعہ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا ہے. سیدنا موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر کے ساتھ سفر کرتے ہیں. تین واقعوں میں سے ایک واقعہ یہ پیش آتا ہے کہ جس بستی میں وہ داخل ہوتے ہیں وہاں کے لوگ انتہائی ترش مزاج ہیں, نہ مہمانوں کی ضیافت کرتے ہیں, نہ کھانے پینے کے سلسلے میں پوچھتے ہیں, نہ رہائش کا کوئی انتظام کرتے ہیں. لیکن صبح کو جب یہ دونوں حضرات وہاں سے نکلتے ہیں تو ایک دیوار ہے جو گرا چاہتی ہے, جو نیچے گرنے کے قریب ہے. حضرت خضر اس کو اپنی پشت سے سیدھا کر دیتے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام اس پر ان سے یہ کہتے ہیں کہ آپ کے معاملات اور آپ کے کام کرنے کا طریقہ کار میری سمجھ میں نہیں آیا. ان لوگوں نے ہمارے ساتھ جو معاملہ کیا یہ اس ہمدردی کے مستحق نہیں تھے, لہذا آپ نے بن کسی اجرت کے ان کی اس دیوار کو سیدھا کیا. آخر کیا وجہ ہے؟ تب حضرت خضر نے کہا کہ آپ میرے ساتھ نہیں رہ سکتے. رہی یہ بات کہ میں نے دیوار کو کیوں سیدھا کیا ہے وہ میں آپ کو بتائے دیتا ہوں, اور انہوں نے اس کی تفصیل بتائی. تفصیل میں عرض کیا, وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ. یہ دیوار دو یتیم بچوں کی ہے جن کا باپ انتقال کر گیا ہے, اور یہ آپ دیوار نہ دیکھیں. وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا, اور اس دیوار کے نیچے ان دونوں بچوں کا خزانہ چھپا ہوا ہے, ان یتیموں کا خزانہ اس دیوار کے اندر ہے. اگر یہ دیوار ابھی گر جائے تو یہ بچے یتیم ہیں, یہ نابالغ ہیں,
इन इस कौम का मिजाज आपने देख लिया है, वो इस पूरे माल को हड़प कर जाएंगे और यतीमों की इस सरमाए पे कब्जा कर लेंगे। फअरादा रब्बुका अन यबलुगा अशुद्दहुमा वयस्तखरिजा कंज़हुमा। तेरे रब ने ये चाहा कि ये बच्चे जवान हो जाएं, इनके बाजू मजबूत हो जाएं, इनके हाथ और पैर ताकतवर हो जाएं। जब ये मजबूत हो जाएं तो फिर अपने खजाने को ये निकाल लें। इसलिए मैंने दीवार को सीधा किया है कि अगर ये इस वक्त गिर जाती है तो खजाना, ये माल और ये पूरी कौम लूट कर ले जाएगी। वजह भी बयान कर दी, इसलिए इसको किया गया कि रब ने यही चाहा। वकाना अबूहुमा सालिहा, और ये इन बच्चों के, ये इन बच्चों के दादा या परदादा के सिले में ऐसा किया गया है। इनके दादा एक नेक इंसान थे, उनकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने इन बच्चों की इस माल की हिफाजत का फैसला किया। इस पूरे वाक्य को ध्यान में रखिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने किस तरह उन बच्चों की हिफाजत का इंतजाम कराया। हजरत खिजर को भेजा और उन बच्चों को मालूम भी नहीं है, और रब की मर्जी ये थी कि जब ये बच्चे जवान हो जाएं तो अपना खजाना, अपना सरमाया, अपनी अमानत जो उनके बाप या दादा ने उस दीवार के नीचे रखी थी, उसके बुनियादों में छुपा कर रखी थी, उसे अपने हाथों से निकाल लें। इस वाक्य को ध्यान में रखते हुए आज हम जो हिंदुस्तान में जिंदगी गुजार रहे हैं और बहैसियत मुसलमान कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह के नगमे गुनगुना रहे हैं, हम अपनी मसाजिद तामीर कर रहे हैं और अल्लाह तबारक व तआला की किताब कुरान मुकद्दस को हम पढ़ रहे हैं, हम पर एक ऐसे हालात इस हिंदुस्तान में आए थे कि जब सात समंदर पार से अंग्रेज यहां आया, जाहिर है कि जिस वक्त वो यहां दाखिल हुआ था उस वक्त इस मुल्क के स्याहो सफेद के हम मालिक थे। लाल किला हमारा था, मैसूर से लेकर के बंगाल तक सब कुछ हमारा था। टकराव हमसे हुआ इसलिए कि हुक्मरान हम थे। दिल्ली के लाल किले पर बहादुर शाह जफर हुक्मरान थे तो पूरे मुल्क पर हुक्मरानी हमारी थी। किले हमारे, मस्जिदें हमारी, फौज हमारी, निजाम हमारा, सब कुछ हमारा था। तो टकराव हमारा अंग्रेजों से हुआ और उनसे मुकाबला आराई शुरू हुई। जाहिर है कि इसमें मुसलमानों को निकलना ही था। जब उनका कब्जा हुआ तो दिल्ली में हजरत शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने फतवा दिया कि हिंदुस्तान दारुल हर्ब हो चुका है और यहां से अंग्रेजों को निकाल बाहर करना अब एक एक मुसलमान की जिम्मेदारी है। ये वो जमाना था कि जब पूरी दुनिया में आलम इस्लाम के खिलाफ और बिलखसूस खिलाफत उस्मानिया के खिलाफ साजिशों का दौर चल रहा था और चारों तरफ से बातिल इकट्ठा होकर इस्लाम के किले पर हमला आवर था। नतीजा यह हुआ कि हजरत शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के फतवे के बाद हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अपनी कमर कस ली और अपने सर से कफन बांधकर और अपने हाथों में शमशीरें बेनियाम लेकर वो अंग्रेजों के मुकाबले पर निकल खड़े हुए। जाहिर है कि मसला सिर्फ अपने वजूद के बाकी रखने का नहीं था, सिर्फ इख्तदार के बचाने का मसला नहीं था, मसला ये था कि हमें अपने इस्लाम पर भी कायम रहना है। और हालात ये पेश आए कि 1757 में पलासी का मार्का हुआ और नवाब सिराजुद्दौला की शहादत का वाकया पेश आया और अंग्रेजों ने बंगाल को फतह कर लिया। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला अहले हक को जिंदगी भी अता करता है और एक के खात्मे के बाद वो दूसरों को पैदा कर देता है। 1750 में आप ही के इलाके में, जो उस जमाने में कर्नाटक का ही हिस्सा हुआ करता था, मैसूर श्रीरंगपट्टनम 1750 में फिर अल्लाह तबारक व तआला ने नवाब हैदर अली के यहां सुल्तान टीपू अलैहिर रहमा को पैदा किया। अल्लाह ताला के इल्म में ये बात थी
कि जाहिर है अभी मेरा परचम उठाने के लिए कोई ना कोई चाहिए। 16 साल की उम्र में अपनी फौज का कर्नल बनकर और उसका कायद बनकर शेरे मैसूर, जिनको कहा जाता है मैं शेरे इस्लाम उनको कहता हूं, इसलिए कि उन्होंने इस्लाम के लिए अपनी कुर्बानियां दी थी, वो मैदान अमल में निकले। और नतीजतन ये हुआ कि एक वक्त वो आया कि वालिद की वफात के बाद सन 1799 में 4 मई 1799 को अंग्रेजों का मुकाबला करते हुए सुल्तान टीपू शहीद हो गए। बहरहाल अंग्रेजों से फिर भी मुकाबला जारी रहा, तहरीकात उठती रही। आप जरा अंदाजा लगाएं 1757 फिर 1799 और इसी बीच में एक तहरीक उठी जिस तहरीक का नाम है तहरीक शहीद, जो शाह इस्माइल शहीद और सईद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने कायम की। और ये दोनों हजरात बालाकोट की पहाड़ियों पर 1831 में शहीद हो गए। अब हिंदुस्तान से उलमाए किराम की गिरफ्तारियां, उनका कत्ल और उन पर जुल्म और सितम जारी हुआ। नतीजा यह हुआ कि थाना भवन जो मुजफ्फरनगर के इलाके में आता है, सहारनपुर के नजदीक है, वहां हाजी इमदादुल्लाह महाजिर मक्की अपने शागिर्दों को और अपने मुरीदों को लेकर बैठे। जाहिर है कि अब हुक्मरा तो नहीं रहे, बहादुर शाह जफर का तो उनकी औलादों का कत्ल कर दिया गया और उन्हें गिरफ्तार करके रंगून भेज दिया गया था। वो तो वहां दयार गैर में उनकी इंतकाल हुआ, सुल्तान टीपू शहीद कर दिए गए, सराजुद्दौला शहीद कर दिए गए, बख्तर की जंग मुसलमान हार गए। उस मौके पर जब तकरीबन 100 साल पूरे होने को थे आज इमदादुल्ला महाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने अपने शागिर्दों मौलाना कासिम नानौतवी, हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही और हाफिज जामिन शहीद और इस काफिले को लेकर यह फैसला तय किया कि अब अंग्रेजों के खिलाफ हमें उठ खड़ा होना चाहिए, हमें नवाबों और हमें बादशाहों या हमें किसी को नहीं देखना चाहिए। और नतीजा यह हुआ कि 1857 में ये उलमाए किराम हाजी इमदादुल्लाह महाजिर मक्की की कयादत में शामली के मैदान में निकले और अंग्रेजों से वो मारका हुआ जिसका अंग्रेज तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे, वो सोच नहीं सकते थे। वो तो सुल्तान टीपू को ये कहते थे कि ये मुसलमानों के तरकश का आखिरी तीर है, इसके बाद अब कोई सर नहीं उठाएगा, इसके बाद अब कोई हमारे मुकाबले पर नहीं आएगा। लेकिन उन्हें मालूम हो गया कि इस्लाम के दिफा का फरीजा सिर्फ बादशाह और सरबरा कर्नल और जनरल ही अदा नहीं करते, बल्कि उम्मत का कोई भी शख्स अपने कुरान अल्लाह की किताब को सामने रखकर अदा कर सकता है। 1857 में जंग हुई, मुकाबला हुआ, हाफिज जामिन इसमें शहीद हुए और उसके बाद फिर अंग्रेज ने फरमान जारी कर दिया कि जहां कुरान नजर आए उस कुरान को उठा लाओ और समंदर में उसे बहा दो या आग के हवाले कर दो और जला दो। यही किताब है मुसलमानों की जो हमारे खिलाफ मुसलमानों को खड़ा करती है, जो इनके सीनों में शौक़े शहादत पैदा करती है, जो इनके दिलों में जज्बे जिहाद को भर देती है। लिहाजा इस किताब को जला दिया जाए। और ऐलान कर दिया गया कि हिंदुस्तान का हर घर और हर शहर गली और मोहल्ला छान लिया जाए और जो भी आलिम नजर आए उसे गिरफ्तार कर लिया जाए, उसे फांसी पर चढ़ा दिया जाए, सूली पर लटका दिया जाए। उलमाए किराम पकड़ लिए गए और उनको जहां जहां छापे मारे गए। और हाल यह हुआ कि दिल्ली से लेकर के दिल्ली के चांदनी चौक से लेकर पाकिस्तान के दर्रे खैबर तक जो पेड़ नजर आया उस पेड़ पर किसी न किसी आलिम की हाफिज की लाश टंगी हुई। ऐसी खोज का दास्तान जिसे पढ़कर इंसान खून के आंसू रोता है। अब जाहिर है कि इन हालात में क्या किया जाए। कुरान भी जल रहा है, उलमा कत्ल हो रहे, जिंदा जलाए जा रहे, जिंदा उन्हें जमीन में दफन किया जा रहा है, या बाकी को पकड़कर गिरफ्तार करके जजीरा अंडमान भेजा जा रहा है,
ایسے میں اب کیا ہوگا؟ اپنے صفوں میں منافقین بھی تھے, میر جعفر و میر صادق کی طرح. آخر کیا ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت حاج امداد اللہ مہاجر مکی کے ان روحانی شاگردوں کے دل میں یہ الہام پیدا کیا کہ اب اس ہندوستان میں ایمان کو باقی رکھنے کے لیے جہاں 800 سال تک ہم نے حکمرانی کی ہے, جہاں 800 سال تک ہم نے کلمہ طیبہ بلند کیا ہے, ابھی بھی اس کے چاروں طرف اہل اسلام بستے ہیں, ان کے ایمان کی کیسے حفاظت کی جائے اور قرآن کی کیسے حفاظت کی جائے. سوچ اور مشورے کے بعد تقریباً اس میں 9 سال لگے, چھپتے ہوئے چھپاتے ہوئے آرات کا مقابلہ کرتے ہوئے. کتنے تو گرفتار کر لیے گئے اور کتنے قتل کر دیے گئے اور کتنوں کو زندہ جلا دیا گیا. جن کی زندگی تھی انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچایا. انہی میں سے مانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ تھے جنہوں نے یہ طے کیا کہ ایک دینی ادارے کی بنیاد رکھی جائے, جس جہاں بیٹھ کر کے قرآن پڑھا جائے, قرآن پڑھایا جائے اور قرآن کریم کا علم سیکھا جائے. 1866 میں دیوبند کے ایک قصبے میں, دیوبند جیسی ایک بستی میں جو مظفر نگر کے نزدیک ہے, جو سہارنپور اور مظفر نگر کے بیچ میں پڑتی ہے, وہاں تعلیم کا آغاز کیا گیا اور پہلی اینٹ اور پہلا پتھر رکھا گیا. اس طرح کے ایک دارالعلوم علم کی شکل میں, علم کا ایک مرکز تیار کیا جائے اور آنے والے وقت میں قرآن پڑھ کر نسلیں خود اپنی زندگی, اپنی قوم اور اپنی روحانیت کا فیصلہ کر سکے. 1866 میں ان مخلصین نے, جن کی تاریخ بھی ہمیں پتا نہیں, وہی کام انجام دیا جو کام حضرت خضر نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی موجودگی میں کیا تھا کہ ایک اس دیوار کو سیدھا کر دیا جائے. انہوں نے وہ کام کیا کہ یہاں ایک دین کا مرکز, دین کا چشمہ اس چہار دیواری میں محفوظ کر دیا جائے اور اس کے بعد پھر قیامت تک علم کے وارث آتے رہیں اور وہ اپنے خزانے یہاں سے حاصل کرتے رہیں. کوئی قرآن کا حفظ کرے اور قرآن کے الفاظ اپنے دل و دماغ میں محفوظ کر کے قرآن کے تحفظ کا فریضہ انجام دے. چلتے پھرتے ہوئے رمضان میں اور رمضان کے باہر بھی جب کوئی اسلام دشمن طاقت قرآن کریم کو جلا کر یہ اعلان کرے کہ ہم آج اتنی قوت اور طاقت میں ہیں, ہم آج اتنی قوت میں ہیں کہ ہم قرآن کریم کو زمین پر جلا سکتے ہیں, تو جھونپڑی میں پیدا ہونے والا اور کسی اس ماں کی گود میں جنم لینے والا کہ جس ماں کے گھر میں چراغ میں جلانے کے لیے تیل نہ ہو اور اپنا سر چھپانے کے لیے اس کے پاس چھت بھی موجود نہ ہو, اس کا ننا سا لال اور معصوم رخت جگر قرآن کے 30 پارے اپنے سینے محفوظ کر کے یہ اعلان کرے کہ ہم قرآن کی حفاظت اوراق پر نہیں بلکہ قرآن کی حفاظت ہم اپنے خون سے اور اپنے دل و دماغ سے کرتے ہیں. ایک ایسا ادارہ قائم کیا جہاں اس امت کی امانت جو انہوں نے شاہ ولی اللہ سے حاصل کی تھی, وہ امانت جو مجدد الفسانی سے سیکھی تھی, علم کی وہ وراثت جو حضرت علی مرتضی سے منتقل ہو کر یہاں آئی تھی, علم کی وہ وراثت جو شیخ عبد القادر جیلانی سے ہوتی ہوئی خواجہ نظام الدین اولیاء سے گزرتی ہوئی جو یہاں تک پہنچی تھی, اس ساری امانت کو وہ دارالعلوم کی شکل میں وہاں پر رکھ دیں, آنے والے قیامت تک آتے رہیں. آنے والے 20ویں صدی میں آئیں, یہ 19ویں صدی تھی, 19ویں صدی کا 66 سال تھا, وہ 20ویں صدی میں آئیں اور 21ویں صدی میں آئیں, اپنے اپنے حساب سے اپنے برتن لے کر آئیں. کوئی علم فقہ حاصل کرے تو کوئی علم تفسیر حاصل کرے, تو کوئی حدیث کا علم حاصل کرے, تو کوئی ادب حاصل کرے, کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کے ارشادات اپنے سینے محفوظ کرے, کوئی محدث بن جائے, کوئی مفسر بن جائے, کوئی قرآن کا عالم بن جائے اور کوئی قرآن کا حافظ بن جائے, کوئی قرآن کا قاری بن جائے اور کوئی قرآن کریم کا محافظ بن جائے. الحمدللہ ان بزرگوں کی اس اخلاص پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ادارے کو ایسی مرکزیت اور ایسی مرجعیت عطا فرمائی
कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे चार दांगे आलम में कबूल फरमाया। और शायर ने बिल्कुल सही कहा, इस बज़्म में जुनून के दीवाने हर रात से पहुंचे यजदा तक, हैं आम हमारे अफसाने दीवारे चमन से जंदा तक, सौबार संवारा है हमने इस मुल्क के गेसुए आलम को, इस मुल्क के गेसुए बरहम को, ये अहले जुनू बतलाएंगे क्या हमने दिया है आलम। यही वो जमाना था कि जब अंग्रेजों की तरफ से पैदा किया हुआ उनका एक एजेंट मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, जिसने झूठी नबूवत का दावा किया और जिसने ये कहा कि अंग्रेजों से लड़ना हराम है, अंग्रेजों का मुकाबला मना है, इसलिए कि वो उनकी नाजायज औलाद था, उन्हीं का परवरदा था। जब लोगों ने चुप लगाई और जब लोगों की जबान पर ताले पड़े तो उलमाए देवबंद ही उसके मुकाबले पर आए। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने दरस हदीस को मुअख्खर किया और पूरे हिंदुस्तान की गली कूचों में पहुंचकर उसका ताकुब किया। और एक दिन वो आया कि सारी दुनिया ने तस्लीम कर लिया कि गुलाम अहमद कादियानी काफिर है, झूठी नबूवत का दावेदार है और उसके मानने वाले रहती दुनिया तक काफिर हैं और काफिर रहेंगे। दीन के सही मिजाज और उसकी फितरत को उम्मत के सामने पेश करने वाले यही वो हजरत हैं कि जिन्होंने हर दौर में जो भी बातिल फिरका आया हो, चाहे वो किसी भी शक्ल में हो, अगर शिर्क व बिदत का तूफान आया तो इन हजरत ने उस शिर्क व बिदत के तूफान को रोकने के लिए एक आहनी दीवार खड़ी कर दी। और आज उसके दीवाने सिर्फ बर्रे सगीर ही में नहीं बल्कि हजरत माना तकी उस्मानी साहब जब हिंदुस्तान के सफर पर तशरीफ लाए थे तो आपने कहा कि मैंने पूरी दुनिया घूमी है, मैंने पूरी दुनिया घूमी है। उनके सफरनामों में जहां जहां ने दीदा उनकी किताब मौजूद है, उनकी किताब सफर दर सफर मौजूद है। हजरत माना ने पूरी दुनिया का सफर किया है और माना ने फरमाया कि मैं जहां जहां पहुंचा हूं, अफ्रीका गया तो वहां, मैं दुनिया के जिस मकाम पर गया हूं तो कहीं चटाई पर बैठा हुआ, कहीं मस्जिद की मेहराब पर खड़ा हुआ और कहीं मुसल्ले पर इमामत करता हुआ और कहीं किसी जामिया का शेखुल हदीस बना हुआ अगर मुझे नजर आया। जब मैंने इससे पूछा कि तुम कहां से तुम्हारा ताल्लुक है तो या तो बराहरा वो दारुल देवबंद का फर्जंद था या फिर वो दारुल देवबंद के फर्जंदों का रूहानी शागिर्द था। अल्लाह अकबर। अल्लाह तबारक व तआला ने इस इदारे को वो मकाम और वो मनसब अता फरमाया कि जिसे शायद दुनिया समझने से कासिर है। और ये वजह है कि उसके बानियों के अंदर इखलास था, उन्होंने कल भी बातिल से समझौता नहीं किया। उस जमाने में भी हिंदुस्तान में ऐसे लोग मौजूद थे जो कुरान की गलत तशरीह कर रहे थे, जो अंग्रेजों के सामने कासे गदाई लिए खड़े थे, जो अंग्रेजों की चौखट पर अपने कुर्तों को फैलाए हुए खड़े थे कि चंद सिक्के और चंद दिरहम हमारे दामन में डाल दो, हम तुम्हारी हिमायत का ऐलान करेंगे। और उन्होंने हिमायत का ऐलान किया उस मौके पर ये लोग थे कि जिन्होंने अपने नशेमन को जलाने का ऐलान कर दिया, जिन्होंने अपने आप को फांसियों के हवाले कर दिया, जिन्होंने लोहे के पिंजरों में बंद होना बंद गवारा किया और जिन्होंने अंग्रेजों के सामने खड़े होकर मौत को दावत दी और ये कहा कि हम तुमसे कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। इल्म सीना बसीना चलता रहा। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी दारुल देवबंद से हजरत माना अशरफ अली थानवी नबरल्लाहु मरकदा जैसा इल्म का समंदर हकीमुल उम्मत अता किया कि जिसने इंसानों के कुलूब को मांझ कर रख दिया और जिसने उनके दिलों का तस्किया नस किया और जिसने शिर्क व बिदत के गढ़ों को उखाड़ कर फेंक दिया और उनके किलों को मिसमार कर दिया और मुजद्दिद मिल्लत का खिताब उम्मत की तरफ से हासिल किया। वो दरिया वो चश्मा आज भी बह रहा है, अपने जर्फ के मुताबिक, अपने बर्तन के मुताबिक जो चाहता है वहां से हासिल करता है। कल भी बातिल की तमाम ऑफर और तमाम पेशकश को ठुकराया और आज भी बराबर
मुकाबले पर हैं। हुकूमत ने कई मर्तबा ये लालच देने की कोशिश की कि हम एक मदरसा बोर्ड बनाए देते हैं, इस मदरसा बोर्ड के जरिए तुम्हारे उस्तादों की तनख्वाहें आ जाया करेंगी, इस मदरसा बोर्ड के जरिए तुम्हारे उस्तादों का काम चल जाएगा, तुम्हारा बहुत कम दरमा होता है, हम तुम्हें दे देंगे। लेकिन आज भी मौलाना कासिम नानौतवी के वो 8 उसूल मौजूद हैं कि इस मदरसे की कोई जायदाद नहीं होगी, इस मदरसे का दारोमदार किसी शेख की जाती आमदनी पर नहीं होगा, हम इसे उम्मत के रूपे और उम्मत के सरमाए से चलाएंगे, हमें इसमें मजदूरों का पैसा चाहिए, हमें इसमें गरीबों का पैसा चाहिए, हमें इसमें किसानों का चाहिए, हमें इसमें दर्दमंदों का चाहिए। इसका जरिया सिर्फ तवक्कुल अल्लाह होगा और अल्लाह तबारक व तआला की जात होगी। अगर हम चाहते तो हम कल भी हुकूमत से सौदा कर सकते थे, अगर हम चाहते तो कल हुकूमत से एड लेकर और उससे बहुत सारी रकूम लेकर इसको बना सकते थे, लेकिन हमें नहीं, हमें तो अल्लाह तबारक व तआला से ही लेना है। लिहाजा उसको उम्मत तक आम रखा गया और उम्मत के करीब जाकर उम्मत से मांगा जाता है, मजदूरों से कहा जाता है कि आप दो। कोई मामूली खर्च है, हुकूमतों के बजट होंगे बाज़ हुकूमतों के 18 करोड़ लमसम, इससे भी और ज्यादा ये खर्च है और कहां से पूरा किया जाता है? हुकूमत से एक चवन्नी नहीं ली जाती, और जब हुकूमत की पेशकश आई तो उस पेशकश को ठुकरा दिया गया। ऐ हुकूमत, तो हम उन लोगों के मानने वाले हैं जिन्होंने तख्त ताज ठुकराए हैं, हम उस नक्शे कदम पर चलने वाले हैं कि जो कैसर किसरा के ताज अपनी ठोकरों में रौंदने वाले हैं। हम एक मजदूर के पास जा सकते हैं, हम एक ठेले वाले के पास जा सकते हैं, हम एक बूढ़ी मां के पास जा सकते हैं, हम एक बेवा के पास जा सकते हैं। मौलाना कासिम नानौतवी का वाक्य लिखा है कि रुड़की में एक बेवा रहा करती थी और वो साल भर बहुत थोड़े थोड़े से पैसे जमा करके रखती थी। हजरत मौलाना रुड़की का सफर देवबंद से पैदल तय किया करते थे और उस बूढ़ी मां से और उस बेवा से उसकी हलाल और पाकीजा कमाई लाकर दामन देवबंद में रखा करते थे। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने आज उसे ऐसा इखलास अता फरमाया है कि उसके दीवानों ने आज भी बातिल की नींदें हराम कर रखी हैं और हुकूमत की एड को ठुकरा कर ये कहा हमें तुम्हारा खजाने से एक पैसा नहीं चाहिए। उस रिस से मौत अच्छी ए ताइर लाहूती, जिस रिस से आती हो परवाज में कोताही, जो हमारी रूहानियत को कम कर दे, जो हमारी उड़ान को कम करे, हमें वो रिस्क नहीं चाहिए। मेरे दोस्तों और अजीजों और साथियों, इस देवबंद ने हमारे ईमान और हमारे अकीदे की हिफाजत की है। आप एक लम्हे के लिए सोचिए तो सही, एक लम्हे के लिए गौर तो कीजिए, अगर मौलाना कासिम नानौतवी ने हमारा ये खजाना दारुल देवबंद की शक्ल में छुपा के न रखा होता, जिसे जाके आज हम बड़े होकर हासिल कर रहे हैं। मैंने भी वही अपनी सुबह और शाम गुजारी है और वही अहादीस का इल्म हासिल किया है, वही से कुरान का इल्म हासिल किया है। अगर वो न छुपाते तो क्या बईद था कि हमारे बाप दादा के पास तौहीद नहीं होती, जब इस मुल्क में अंग्रेजों के एजेंट शिर्क को बिदत की तरफ बुला रहे थे और जमीन और पेड़ों पत्थरों को सजदे की तरफ दावत दे रहे थे। तो यही दारुल देवबंद था जो ये कह रहा था कि अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी को सजदा करना जायज नहीं है। अगर आज हमारे पास तौहीद की अमानत है, जिसको हम अल्लामा इकबाल की शक्ल में गुनगुनाते रहते हैं और कहते रहते हैं कि तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आशा नहीं मिटाना, नामो निशा हमारा बातिल से दबने वाले, आसमा नहीं हम सवार कर चुका है तो इम्तिहान हमारा, तो ये उसी की देन है। वरना न जाने हम मुसलमान भी कहलाते और हमारे अकाइद कहां होते। हमें किसने बचाया राबजियत से, हमें किसने बचाया शीयत से? यही वो दारुल देवबंद है जिसने बताया कि ये वो कौम है जो सहाबा पर सब शत्म करती है, ये वो कौम है जो कुरान को
تحریف شدہ مانتی ہے کہ قرآن بدل دیا گیا ہے یہ وہ قوم ہے جو اپنے اماموں کو نبیوں کی طرح معصوم مانتی ہے یہی وہ قوم ہے جو حضرت عائشہ پر تہمت لگاتی ہے یہی وہ لوگ ہیں جو عبداللہ بن سبا یہودی کی اولادیں ہیں اور اس کے ایجنٹ ہیں اگر دارالعلوم دیوبند نہ ہوتا تو کون ہمیں یہ بتاتا ہمیں اس دارالعلوم دیوبند ہی نے تو بتایا اس کے شاگردوں نے بتایا اس کے فرزندوں نے بتایا اس دور میں حضرت تھانوی علیہ الرحمہ نے بتایا انور شاہ کشمیری نے بتایا شبیر احمد عثمانی نور اللہ عمر قدہ نے بتایا مفتی شفیع صاحب نے بتایا اور اس کے بعد اب مولانا تقی عثمانی نے بتایا یوسف بن نوری نے بتایا میں کس کس کا نام لوں پوری ایک فہرست ہے جو پوری دنیا میں بیٹھ کر علم کی شمعیں اور علم کی قندیلیں روشن کر رہی ہیں کس نے ہمیں بھٹکنے سے بچایا اور کس نے ہمیں سیدھی راہ اور راہ اعتدال عطا فرمائی کس نے ہمیں حدیث کا علم دیا کس نے ہمیں فقہ بتائی کس نے ہمیں صحیح معنی میں علم اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جوڑا وہ ہے دارالعلوم دیوبند میرے عزیزوں اور ساتھیوں اس کے اکابرین نے دین کے ہر شعبے میں کام کیا اگر قرآن کہتا ہے کہ نبی کا کام یتلو علیہم آیاتی ہی ہے کہ وہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں تو آج بھی پورے ہندوستان کو کھنگال لیجئے کل تو ایک انار کے نیچے ایک شاگرد بیٹھا تھا مولانا محمود الحسن اور اس شاگرد نے قرآن پڑھنا شروع کیا تھا آج پورے ہندوستان کے گلی کوچوں میں چلے جائیے گا کوئی شہر کوئی محلہ اور کوئی بستی اور کوئی جھونپڑی ایسی نہیں ملے گی جہاں قرآن کریم کے پڑھنے والے موجود نہ ہوں تو قرآن کی تلاوت کا فریضہ بھی یہی سے انجام دیا جا رہا ہے وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ اور نبی کا کام ہے اس کتاب کو سکھانا آج ہندوستان کے گلی کوچوں میں مکاتب اور مدارس کا جال بکھرا ہوا ہے یہ کون ہے جو قرآن پڑھا رہا ہے یہ ساری دنیا سے یکسو ہو کر یہ کون ہے جو قرآن سکھا رہا ہے وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اور جگہ جگہ قرآن کی تفسیر کے حلقے لگے ہوئے ہیں درس قرآن کے حلقے قائم ہیں یہ سلسلہ قائم ہے وَيُزَكِّيهِمْ اور دلوں کا روگ کیسے جاری ہو یہ سلسلہ ہے مرشدین کا یہ سلسلہ ہے ان حضرات کا کہ جنہوں نے دلوں کا تزکیہ کیا ہے اور دلوں کو پاک اور صاف کر رہے ہیں خانقاہوں میں بلا کر جو صحیح خانقاہیں ہیں ان میں یہی تو فریضہ انجام دیا جا رہا ہے جس کا قرآن کریم نے مطالبہ کیا ہے میرے دوستو ہمیں اپنے اکابر کے نقش قدم پر چلنا ہوگا شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے درس حدیث کے ساتھ ساتھ تحریک ریشمی رومال بھی چلائی مولانا قاسم نانوتوی کے سبق کو نہیں بھلایا حاج امداد اللہ مہاجر مکی کی قربانیوں کو نہیں بھلایا اور تحریک ریشمی رومال کا مطلب یہ تھا کہ ہندوستان میں پھر سے اسلامی نظام قائم کر دیا جائے افغانستان کے سربراہوں کو بلایا جائے انہیں دعوت دی جائے وہ ادھر سے چل کر آئے ادھر سے ہم استقبال کریں اور ایک بار پھر یہاں کے لال قلعے پر پرچم اسلام لہرا رہا ہو اور پھر ایک بار قاضی وقت بیٹھا ہوا ہو قرآن مقدس اس کے سامنے رکھا ہوا ہو مجرم سامنے آئے قرآن کی آیت پڑھی جائے اور مجرم پر قرآن کی سزا کا نفاذ کر دیا جائے لیکن کیا کیا جائے اللہ تبارک و تعالیٰ کو منظور نہ تھا وہ راز فاش ہوا اور آپ جیل کے اندر پہنچے اور جیل کے اندر سے جب واپس نکل کر آئے ہیں تو امت کو آپ نے دو پیغام دیے وہ کہہ کے اپنی بات ختم کر دی وہ پیغام تھا اے لوگوں ہم نے جیل کی تاریکیوں میں وہاں کی اندھیریوں میں بیٹھ کے غور کیا کہ امت کی تباہی کا سبب کیا ہے دو وجوہات ہمیں نظر آئیں ایک تو یہ کہ امت مسلمہ نے قرآن چھوڑ دیا قرآن کو چھوڑ دیا اور دوسرا سبب یہ ہے کہ اس کے اندر تفرقہ بازی ہے یہ گروہوں میں بٹے ہوئے ہیں ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں ان کے سینے آپس میں جڑے ہوئے نہیں ہیں اے لوگوں مولانا شیخ الہند نے جب ان کے پیر چلنے سے جواب دے چکے تھے اور وہ ڈولی میں بیٹھ کر جاتے تھے جب وہ پالکی میں بیٹھ کر جاتے تو اور لوگوں کو جا کر سمجھایا لوگوں میں دو باتیں آپ سے کہتا ہوں پہلا کام یہ ہے کہ قرآن کریم سے جڑ جائیے اور دوسرا کام یہ ہے کہ اپنی صفوں کے اندر اتحاد پیدا کر لیجئے جس دن یہ دو کام آپ نے پیدا کر لیے اس وقت تمہیں کوئی بال پیکا نہیں کر سکتا آج میرے عزیزوں اور دوستو الحمدللہ دارالعلوم کا فیض چشمے کی طرح بہ رہا ہے
और तासुबह कयामत जारी रहेगा। अल्लाह तबारक व तआला कशा कशा खींच कर लोगों को लेकर जाएगा और अल्लाह तबारक व तआला वहां से जिससे अल्लाह को जो काम लेना है वो उसको पैदा फरमाएगा। कोई खतीब बन जाएगा, कोई अदीब बन जाएगा, और कोई कुरान करीम की तिलावत हिजाजी लहजे में करेगा, और कोई मुनाजिर बन जाएगा, और कोई गाजी और मुजाहिद बन जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला उस दारुल देवबंद के फर्जंदों को मुंतखब फरमा रहा है। ये सिलसिला सुबह तक जारी रहेगा। मेरी औलादें और आपकी औलादें और उम्मत मुस्लिमा की औलादें और पूरी दुनिया के लोग वहां आते रहेंगे। आज भी अफगानिस्तान के तलबा से हमारी मुलाकात पिछले साल हुई तो हमने कहा कि तुम अफगानिस्तान से यहां क्यों आए हो, कहा हम अफगानिस्तान से यहां की निस्बत हासिल करने के लिए आए हैं। जो निस्बत दारुल देवबंद को अल्लाह ने अता फरमाई है वो किसी और इदारे को हासिल नहीं है। मेरे दोस्तों अजीजों, मैं भी अपनी किस्मत पे नाज फख्र करता हूं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूं। मुझे भी तालिब इल्म के जमाने में कई बार कश्मकश पेश आई और कई बार ये सोचा कि कहां से तालीम हासिल की जाए, किस मकाम पर जाया जाए, कौन से इदारे में पहुंचा जाए। कभी जहन जाता कि अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में पहुंच जाए, कभी दिल काम करता कि जामिया मिल्लिया पहुंच जाए, कभी इरादा करते कि नदवतुल उलमा पहुंच जाए। मशवरा करते रहे, लोगों से पूछते रहे, तो बिल आखिर मशवरा देने वालों ने एक बात कही कि अगर खालिस दीन की खिदमत करना है और दुनिया को ठोकर मारनी है तो फिर दारुल देवबंद चले जाओ। अल्लाह तबारक व तआला ने वहां के फर्जंदों से काम लिया है और काम लेता रहा है, लिहाजा तमाम चीजों को छोड़कर अल्लाह तबारक व तआला ने 1989 में वहां भेजा और आज जो कुछ हमारे पास है वो अपने अकाबिर की जूतियों का सत्ता है और दारुल देवबंद में चंद रातें और चंद दिन और चंद महीने गुजारने का सत्ता है कि आपके सामने कुछ कहने के काबिल हुए हैं। आज उस इदारे के लिए आपकी मस्जिद में कुछ रकम जमा करने के लिए मुतालबा आपके सामने आया है। लिहाजा मैं आपसे अपील करता हूं और आपसे दरख्वास्त करता हूं, और हालांकि कहने की कोई जरूरत नहीं है, जग जाहिर है, सबको पता है कि जिस इदारे का खर्च 18 करोड़ रुपया हो वो खर्च जो है उम्मत ही से पूरा करना है, और आपको अपनी आखिरत के लिए और अपनी आखिरत बनाने के लिए उस इदारे का ज्यादा से ज्यादा तआवुन करना चाहिए। इसलिए कि आपकी खर्च एक इस्लाम के ऐसे किले के लिए खर्च कर रहे हैं कि जिसके मस्ताने और जिसके दीवाने चार दागे आलम में आज भी फैले हुए हैं और सुबह कयामत तक फैले रहेंगे। जिस पर उम्मत को नाज है, जिस पर उम्मत को फख्र है, जहां अरब के उलमा आते हैं, जहां मिस्र के उलमा आते हैं, जहां अरब इमाम आते हैं, तो आकर उसकी दीनी खिदमात का एतराफ करते हैं और एतराफ करके लौट जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की नजर आज भी बर्रे सगीर पर पड़ी हुई है और बर्रे सगीर में बिलखसूस उलमाए देवबंद पर पड़ी हुई है। इसलिए मेरे अजीज और साथियों, नमाज के बाद यहां जो उस इदारे के लिए आपसे रकम मांगी जा रही है उस रकम में आप हिस्सा लें, जितना ले सकते हो उतना हिस्सा लें, जितना बढ़ चढ़कर आप तआवुन कर सकते हो बढ़ चढ़कर तआवुन करें। आप इस फिक्र में न रहें कि दारुल देवबंद के तो बहुत बड़े हाथ हैं, उन्हें तो बाहर से भी मिल जाएगा। हां मिल जाएगा, मैं न दूं तो कुछ नहीं होने वाला, आप न दे तो कुछ नहीं होने वाला। इसलिए कि जिन बुजुर्गों ने उसकी बुनियाद रखी है उनका इखलास इतना जबरदस्त है। असलुहा साबितुन व तरुहा फिस्समा, जिसकी शाखें आसमान से मिली हुई है और जिसकी बुनियाद जमीन के अंदर है, हम कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर वहां हमारी रकम चली जाती है तो वहां से जो दीन के दाई, इस्लाम के सिपाही और दीन के मुबल्लिग और इस्लाम के गाजी और दीन के शहसवार और इस्लाम को दुनिया में फैलाने वाले, नशर इशात करने वाले जो तैयार होंगे, उन तैयार करने वालों में हमारा भी नाम आ जाएगा। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।